If India has chosen a side, it is the side of peace, and it is for an immediate end to violence. This is our principled stand, and it has consistently guided our position in international forums and debates, including in the United Nations. Sir, many honorable members brought up the incident, the happenings in Burcha, and I want to say that we are deeply disturbed by the reports. We strongly condemn the killings which have taken place there. This is an extremely serious matter, and we support the call for an independent investigation. Sir, the conflict in Ukraine has had significant consequences for the global economy and for our national economy. Like all countries, we too are assessing the implications and deciding what is best for our national interest. Members are aware that in a complex and globalized world, every nation takes into account the reality of interdependence. Therefore, even as they express their position in words and deeds, they also adopt policies that safeguard the well-being of their population. As a result, we have seen, even in Europe, that energy flows continue despite tension. Similarly, a conscious effort was made to insulate the fertilizer market from volatility. There are numerous other measures in different domains, including financial and payment carve-outs. Even non-essential goods that have salience for individual economies have been factored in the equation. So what should India do in these circumstances? At a time when energy costs have spiked, clearly we need to ensure that the common person in India is not subject to an additional and unavoidable burden. Similarly, fertilizer prices have a direct implication for the livelihood of the majority of our population, and indeed for food prices for all of us. Even the security of the nation is at stake as we maintain our defense posture in the manner that the current security challenges warrant. All these, Speaker Sir, are legitimate pursuits of national interest by India. They are similar to what other nations are doing from their particular perspective. Attributing a political coloring to it is uncalled for, it is unfair. I do not even wish to get into which country is doing how much. Eventually, the numbers will speak for themselves. Additionally, there was a natural concern for our citizens, especially our students, who were trapped in conflict zones. The House will recall that I had made a so motto statement on this subject. But some comments were made yesterday about Operation Ganga. I would like to respond to that a little later. Now, keeping these factors in mind, what should be our national strategy? The government believes that it should have four elements. One, in terms of diplomacy, India continues to press forcefully for an immediate cessation of hostilities and an end to violence. We encourage talks between Ukraine and Russia, including at the level of their presidents. Prime Minister has spoken to them both himself in this regard. This was precisely the message that was conveyed to Russian Foreign Minister Sergei Lavrov when he was in Delhi. If India can be of any assistance in this matter, we will be glad to contribute. Two, the ground situation calls for urgent humanitarian relief. We have already provided 90 tons of relief material, and I was glad to see that many honorable members yesterday noted it and appreciated it. And we did it even while we were in the middle of an evacuation. So I think that also is a factor that should be recognized. Ukrainian Deputy Prime Minister Yulia Svidarenko called me a few days ago to request the supply of more medicines.
The House will be glad to know that this is underway and delivery should start very soon. Three, we will work with the international community and partner countries to mitigate the economic hardships that are resulting from this conflict. Obviously, our focus is to soften its impact on our own economy. But equally, there are partners who are going through very tough times. Coordinating on lowering energy prices is one collective initiative. In the case of a neighbor like Sri Lanka, we are even supplying food on credit. Food security is another major concern. India has been approached for the supply of wheat and sugar by many countries, and we are responding positively. The House will be glad to know that whether it is basmati rice, non-basmati rice, sugar, wheat, we have in fact our exports in the last quarter has gone up very, very substantially. We have delivered for the world in terms of vaccines. We did it earlier for medicines. So I would like to assure the House, sir, through you, that we will also step forward where global demands for food, grains, and other materials are concerned. And we will do it in a manner that is helpful to the global economy, which will not take undue advantage of countries in distress. Four, there are issues like the supply of edible oil. Some members referred to it yesterday because we import sunflower oil in very large quantity from Ukraine. Or of fertilizers that I spoke about. Now, our commercial diplomacy has to find additional sources to address this disruption. There could be more such examples in the day to come. And I would like to apprise this House, sir, through you, that whether it is the supply of lentils, whether it is the requirement of raw materials for fertilizers, we are in different ways, whether it is edible oil, from Mercosur to Kazakhstan, Tanzania, and Australia to Canada, we are really looking today at global markets to see how we can lighten the burden for the common people in India as a result of this crisis. Let me say, sir, that overall, therefore, India's approach will be to promote dialogue to end the conflict, mitigate economic distress for itself and for the world, and to work with its partners to these ends. I can also say that many other nations who have engaged us recently at the level of Prime Minister, at my level with other ministers, they share such a view. Many of them are glad to work with us. Many of them are pleased that we have taken the lead in many of these issues. I would, sir, अध्यक्ष महोदय, मैं आपके अनुमति से मैं सदन को ऑपरेशन गंगा के बारे में भी बताना चाहता हूं। कल इस पे काफी विस्तार से चर्चा हुई और यह ठीक है कि हमारा परिपेक्ष, हमारा अनुभव जो है वो भी सदन जाने, और इसीलिए मुझे बहुत खुशी हुई कि जो चार मंत्री जो वहां गए, जिनका डायरेक्ट हैंड्स ऑन वहां तजुर्बा था, वो कल सदन के सामने बोल पाए। अब ऑपरेशन गंगा के बारे में सबसे पहले मैं ये एक किस्म से एम्फसाइज करना चाहता हूं कि हमारा सबसे पहला इवैक्यूएशन था। हमारे स्केल में आज तक किसी ने इवैक्यूएशन नहीं किया कि जो 20,000 लोग हमारे नागरिक जो आए और दूसरे लोग के नागरिक जो हम भारत वापस लाए, ये काम किसी और देश ने नहीं किया।
और मैं यह भी कह सकता हूं कि जो बाकी विदेश मंत्री जिनसे मेरी बात होती है वो तो कभी कभी यहां, स्पीकर सर, कुछ ही दिन पहले एक विदेश मंत्री आए, उन्होंने मुझे बहुत गर्व से कहा कि मैं 2 प्लेन यूक्रेन से लाया, और मेरे से पूछा आपके प्लेन कितने आए, और वो हैरान थे जब मैंने कहा कि 90 प्लेन आए। तो और यह भी है कि बाकी देश जो हैं वो हमारा जो उदाहरण देख के एक किस्म से हम उनको प्रोत्साहित करते हैं, उनको लगता है कि भारत कर रहा है तो हमें भी हमारे साइड से ऐसा कुछ करना चाहिए। कल एडवाइजरी की बात हुई और बहुत लोगों ने, इसमें यह स्वाभाविक है कि लोग कहें ऐसे क्राइसिस में कि आपने जल्दी किया या नहीं किया, या आपको किसी और तरीके से करना चाहिए था, या आपके शब्द के प्रयोग में कुछ कमी रह गई। मैं हाउस को समझाना चाहता कि अगर हमारी एडवाइजरी का प्रभाव कुछ नहीं होता या लोग इसको सीरियसली नहीं लेते तो 4000 हमारे नागरिक उस समय कॉन्फ्लिक्ट के पहले क्यों निकले। वो इसीलिए निकले क्योंकि उनको समझ में आए कि एडवाइजरी का महत्व क्या था, कि हम हर रोज एडवाइजरी इशू नहीं करते। जब कोई किसी भी राजदूतावास का एडवाइजरी है कि जो नॉन एसेंशियल लोग जो हैं वो देश को छोड़ के घर वापस चले जाएं, तो लोग उसको मानते हैं। पर हाउस का पूछना कि सब लोग क्यों नहीं गए, ये भी स्वाभाविक है, और ये इसीलिए नहीं गए क्योंकि जब आप स्टूडेंट हैं, और एक ज़माने में हम सब स्टूडेंट थे, तो हम 20 साल के हैं, तो स्टूडेंट के मन में क्या होता है? स्टूडेंट सबसे पहले तो यूनिवर्सिटी से पूछते हैं, अपने दोस्तों से पूछते हैं, जो स्टूडेंट एडवाइज़र होते हैं, कंट्रैक्टर होते हैं, उनसे पूछते हैं, टेलीविज़न में देखते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, और उनको लगा एक कि अगर वो उस समय यूक्रेन छोड़ के भारत चले जाए तो कहीं उनका एजुकेशन डिस्टर्ब हो जाएगा, खराब हो जाएगा और उनको नुकसान पहुंचेगा। और ये फीलिंग इसीलिए हुआ कि बहुत सारे यूनिवर्सिटीज ने उस समय ऑनलाइन कोर्सेस देने से भी इनकार कर दिया। जैसे उदाहरण के तौर पे मैं आपको कह सकता हूँ कि कीव में एक यूनिवर्सिटी था, उन्होंने कहा कि हम तो ऑनलाइन पे कन्वर्ट ही नहीं कर सकते। ओडेसा में एक था, उन्होंने कहा कि हम 25 फरवरी तक ही दे सकते हैं ऑनलाइन। एक खार्किव में यूनिवर्सिटी था, उन्होंने राजदूतावास उनको फोन करती रही, उन्होंने किसी को भेजा भी वहां, वो तो मिलने के लिए तैयार नहीं थे। और 2 यूनिवर्सिटी और थे, सुमी में और विनिसा में, जहां हमारे विद्यार्थी काफ़ी संख्या में थे, और वो कह रहे थे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा कुछ हफ्तों के लिए चला सकते हैं, पर हमारी राय है कि आप रुक जाओ, ये इतना सीरियस नहीं होगा। अब कल एक मेंबर ने हमें याद भी दिलाया कि इसी समय रिपोर्ट्स भी निकली कि रूस जो है अपनी फौजों को, उसके कुछ यूनिट्स को वापस ले जा रहा है। और मैं उस समय मॉनिटर भी कर रहा था, पर एक बार मैंने अपने लिए एक बार और चेक किया कि यूक्रेन की सरकार उस समय क्या कह रही थी। यूक्रेन की सरकार अपने देश और हमारे स्टूडेंट्स उन्हीं के बीच में थे, उनको कह रही थी कि नहीं, ये आप पैनिक नहीं करो, आप इसमें कहीं कुछ हम लोग संभाल लेंगे। तो ओवरऑल सिग्नलिंग जो था, उन्होंने हमारे नागरिकों को, हमारे स्टूडेंट्स को सचमुच एक किस्म से दुविधा में डाल दिया, और इसीलिए 4000 लोग यूक्रेन छोड़ के आए और बाकी 18000 लोग उन्होंने कहा कि हम अभी रुक जाते हैं, देखते हैं कि हालात बिगड़ती है, सचमुच बिगड़ती है या नहीं। तो कल जो मैं संसद में जो सुन रहा था, क्राइसिस के बाद कहना कि सबको निकलना चाहिए था या हमको ऐसे कठोर शब्दों में समझाना चाहिए था कि सब डर के मारे निकल जाएं, ये मुझे लगता है कि स्टूडेंट्स की जो माइंडसेट जो है उसके, ये उसको पहचानती नहीं है कि अगर हम सचमुच ग्राउंड के साथ जुड़े होते, अगर हम स्टूडेंट्स की जो मानसिकता को समझते, तो हमें ये दुविधा जो है ये भी समझनी चाहिए।
ऑपरेशन गंगा के बारे में कल थोड़ी सी यह भी चर्चा अधीर रंजन जी, ये गलती नहीं थी, यही आपकी मेंटालिटी है कि आप गलती ढूंढते हैं। नहीं, क्षमा कीजिएगा स्पीकर, नहीं स्पीकर महोदय, स्पीकर महोदय, ये यह साफ है कि ऐसे सिचुएशन में लोग जो हैं 22,000 लोग एक निर्णय नहीं ले सकते कलेक्टिवली। हाँ, तो हाँ, अब यह भी कल चर्चा हुई कि ऑपरेशन गंगा इसमें क्या कोई स्पेशल, ये माने पहले वाले इवैक्यूएशन ऑपरेशन जैसे थी, इसमें कुछ अलग था। तो आखिर के स्पीकर जनरल वीके सिंह ने, मुझे लगा है कि बहुत माने ऑब्जेक्टिवली कहा कि हर ऑपरेशन जो है एक किस्म से यूनिक होती है। और ये कंपेयर करना, क्योंकि कहीं युद्ध है कहीं नहीं है, कहीं तनाव है कहीं नहीं है, सिचुएशन कुछ और है, कहीं हमने फौज का इस्तेमाल किया है कहीं सिविलियन एयर इंडिया का किया है, पर ऑपरेशन गंगा में के बारे में मैं ये कहूंगा, और मैं 45 साल के अनुभव से कह रहा हूं कि जो सिचुएशन, जो चुनौती ऑपरेशन गंगा में थी, आज तक इस सिचुएशन में हमने इस संख्या में इतने नागरिकों को कभी नहीं दिया, इतना मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं। और चुनौती क्या थी, स्पीकर महोदय आपको याद होगा कि 2015 में हमने ऑपरेशन राहत चलाया था यमन में, उस समय यमन में लड़ाई हो रही थी, पर प्रधानमंत्री ने सऊदी अरेबिया के राजा को फोन करके उनसे एक युद्ध विराम कराया ताकि हमारे प्लेन जाकर हमारे नागरिकों को वापस ले आए। इस समय लड़ाई जारी थी, युद्ध विराम करवाना बहुत मुश्किल था, अंत में हुआ, दो शहरों में हुआ ताकि हम अपने लोगों को निकाल पाए, पर ओवरऑल नहीं था, ओवरऑल लड़ाई चल रही थी, और वहां के नागरिक खुद देश से निकलने के चक्कर में थे कि जब ये ऑपरेशन गंगा चल रही थी उस समय करीब 30 लाख यूक्रेन के नागरिक खुद यूक्रेन के बाहर निकलने के प्रयास कर रहे थे। दूसरी जो एक किस्म से खासियत थी इस ऑपरेशन में कि जो प्रधानमंत्री का जो पर्सनल इंटरवेंशन जो था वो भी मुझे लगता है कि बहुत ही अद्भुत था, कि उन्होंने दो समय, और वो मैं उसका थोड़ा बाद में समझाऊंगा आपको, कि उन्होंने खुद फोन किया, खुद लीडरों से बात की, दो जगह जहां हमारे विद्यार्थी बहुत बुरी तरह से फंस गए थे वहां युद्ध विराम कराए ताकि हमारे लोग निकल पाए वहां से। और कल एक ऑनरेबल मेंबर ने इलेक्शन के बारे में कुछ कहा कि इलेक्शन के कैलकुलेशन में आपने कुछ चीजें नहीं की। मैं यह भी हाउस को याद दिलाना चाहता हूं कि इलेक्शन कैंपेन के बीच में प्रधानमंत्री दिल्ली वापस आए, लीडरों से बात की, मीटिंग की और डायरेक्टली सुपरवाइज की, तो ये भी आपको कम से कम पहचान तो देना चाहिए। अब इसमें जो है दो शहर थे, सुमी और खार्किव, जहां हालात बहुत ही खराब थे। खार्किव में शेलिंग हो रही थी, वहां आप जानते हैं कि हमारे एक विद्यार्थी जो नवीन जो है उनकी मृत्यु वहां हुई, और सुमी में फायरिंग हो रही थी दोनों यूक्रेनियन और रशियंस के बीच में। दोनों जगह खार्किव में एक हमारे ही मेंबर ने यहां पूछा कल कि प्रधानमंत्री के बात करने का प्रभाव पता नहीं क्या था,
मैं उनको ये बता सकता हूँ कि मैं उस कमरे में था, उनके साथ था उस समय, जब उन्होंने खार्किव में पुतिन साहब के साथ जो मुद्दा उठाया और कहा कि हम अपने हमारे स्टूडेंट्स हैं वो डेंजर में हैं, फायरिंग हो रही है, तो उस बातचीत के कारण हमें उतना समय मिला कि हमारे स्टूडेंट्स जो हैं खार्किव छोड़ के एक सेफ जोन, जो रशियंस ने हमें बताया कि अगर आप उस जगह जाएंगे उस जगह फायरिंग नहीं होगी। और सुमी में उन्होंने दोनों से, क्योंकि हमने लोगों को निकालने की कोशिश की, फायरिंग हुई, एक टाइम तो स्टूडेंट बस में बैठ भी गए थे, हम निकलने वाले थे और फायरिंग फिर से शुरू। तो उन्होंने दोनों प्रेसिडेंटों से बात की, और क्योंकि दोनों लोग कह रहे थे कि फायरिंग दूसरा देश कर रहा है, और दोनों को समझाया कि हमें इस समय से इस समय अगर आप अपनी फौज को बताएं कि आप फायरिंग ना करें, और फिर यूक्रेन से हम लोगों ने उनकी सहायता भी ली, प्रोटेक्शन भी ली, रेड क्रॉस को भी साथ ले गए, और उसी के कारण जो आखिर का जो इवैक्यूएशन, सुमी का जो इवैक्यूएशन जो था ऐसे ही हुआ। थोड़ी बहुत कल बात यह भी हुई कि एम्बेसी क्या कर रही थी, कि कुछ शहर थे जहां हम कुछ स्टूडेंट के लिए कुछ कर नहीं पाए या हम थे नहीं वहां। अब एम्बेसी राजधानी में थी, वो तो नेचुरल स्वाभाविक है, और जब आखिर में और काफी समय तक वो राजधानी में रहे, जब प्रेजर बॉर्डर पश्चिमी बॉर्डर में जब हमारे स्टूडेंट्स बहुत सारे लोग वहां गए और बॉर्डर में फंस गए लोग, तो हमने एम्बेसी को फेज वाइज पहले आधी एम्बेसी और फिर बाकी एम्बेसी लिविव में गई, जो पश्चिम यूक्रेन में है, ताकि वो बॉर्डर के नजदीक हों और यूक्रेन के अंदर से स्टूडेंट्स की सहायता कर पाए, क्योंकि हमारी टीम्स यूक्रेन के बाहर सीमा में थी। जो ईस्टर्न सिटीज, पश्चिमी शहर जैसे खार्किव या सुमी में लोग जो फंसे थे, वहां हम लोग उनके साथ हमने कांटेक्ट बना के रखा, और उनको जो निकालने की सहायता उस पर थोड़ी सी कल चर्चा हुई। मैं स्टूडेंटों से क्रेडिट लेना नहीं चाहता, क्योंकि उन्होंने जो झेला है उसके लिए तो मेरे पास शब्द ही नहीं, पर यह सत्य है कि ज्यादातर लोग जो वहां से निकले वो ट्रेन में निकले, और वो ट्रेन इसीलिए स्पेशल ट्रेन चलाए गए क्योंकि हम लोगों ने यूक्रेन सरकार पे दबाव डाला और कहा कि हमारे स्टूडेंट हैं वहां, तो आप जब तक वो निकलेंगे आप प्लीज ट्रेन चलाते जाइए, और उसके कारण, और जो बसेस हैं कुछ लोगों ने अपना लिया, कुछ लोगों कंट्रैक्टर ने लिया, कुछ लोगों कुछ बसेस के लिए हम लोगों ने उसकी जो व्यवस्था जो की। तो मैं ये नहीं चाहूंगा कि अब ऑपरेशन गंगा हो चुका है, हमारे स्टूडेंट आ चुके हैं, मुझे लगता है कि इस समय हमें सोचना चाहिए कि हम लोग जो हैं साथ मिलके हमने क्या किया, कैसे किया। मैं मानता हूं कि इसमें कुछ लेसन्स भी हैं, और जब भी हम कोई भी ऑपरेशन करते हैं, ऑपरेशन राहत किया या संकट मोचन किया, हमारे मिनिस्ट्री में एक परंपरा है कि जो भी इवैक्यूएशन ऑपरेशन करते हैं उसकी स्टडी होती है, उसकी जो वहां से जो हमें सीखना चाहिए वो हम सीखते हैं। ये पूरा ऑपरेशन गंगा जो है ये हमें मानना चाहिए कि कलेक्टिव एफर्ट था, और कलेक्टिव एफर्ट खाली सरकार का नहीं था और मंत्रालयों का नहीं था, इसमें इंडियन कम्युनिटी भी शामिल थी, इसमें कुछ जो बिजनेसेस हमारे यूक्रेन में काफी और पड़ोसी देश में बिजनेस है उन्होंने बहुत सहायता की, हमारे स्टूडेंट्स ने खुद किया, कि ये भी हाउस को पहचानना चाहिए कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो निकले उन्होंने कैंप में काम किया, उन्होंने बाकी स्टूडेंट्स की मदद की, और ये मैंने ये भी देखा कि कभी कभी एक बस था तो आपस में उनको डिसाइड करना था कि कौन जाएगा कौन रुकेगा, और स्टूडेंट्स ने बहुत साहस दिखाया कि बहुत लोग जो रुके
और दूसरों को उन्होंने जगा दी, इसको भी हमें पहचानना पड़ेगा। तो और ये बात कल उठी कि मिनिस्टर्स जो गए उनका रोल क्या था। मैं जो यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर को तो मैं जानता हूं और रूस के भी जानता हूं और सब पड़ोसी मिनिस्टर को मैं पर्सनली जानता हूं, पहले से जानता था। और जब ये फाइटिंग शुरू हुई मैंने सबसे बात की क्योंकि पहले से रिश्ता था, तो उन्होंने रिस्पॉन्ड भी किया। पर ये मैं कहूंगा कि अगर हमारे मिनिस्टर नहीं जाते, हमें उन सरकारों से उस लेवल का अटेंशन नहीं मिलता, वो सहायता वो नहीं देते, क्योंकि उनकी अपनी कठिनाई थी, उनकी अपनी प्रायोरिटीज थी, उनके खुद नागरिक और उनके बॉर्डर में वो समस्या थी। तो हमारे मिनिस्टर्स जाने का फायदा मुझे तो मैं साफ कहता हूँ, मुझे उन्होंने बहुत सहायता की ग्राउंड में। उनके जाने से मेरा काम जो है आधा हुआ। तो मैं उनकी प्रशंसा, वो तो अभी हाउस में नहीं है, पर मैं उनकी प्रशंसा करना चाहता हूँ कि एक किस्म से ये टीम स्पिरिट जो है, ये गवर्नमेंट की टीम स्पिरिट कि अगर एक मंत्रालय पे इतना लोड आए कि बाकी मिनिस्टर्स जो हैं वो डिपार्टमेंटल परिपेक्ष के बजाय वो मिनिस्ट्री के साथ जुड़ जाते हैं और एक किस्म से एक टीम के मेंबर सदस्य बन के सब लोगों ने काम किया, तो उसकी भी मैं आज प्रशंसा करता हूँ। जो MEA ने किया वो कल आपको बहुत लोगों ने कहा, उसको मैं दोहराना नहीं चाहता। जो आंकड़े जो हैं वो मेरे स्टेटमेंट में हैं कि जब 13,000 फोन कॉल, 9,000 ईमेल और इतने सारे पर्सनल कॉन्टैक्ट लोगों के व्हाट्सएप वगैरह, पर यह भी है कि ये हमारा कर्तव्य है, हमें इस समय करना पड़ा। हम आगे भी ऐसी, भगवान ना करे कि ऐसी समस्या फिर से आए, पर जो हमें जो अनुभव जो इस समय का है उसको हम लेते, हम अपनी तैयारी करेंगे। अब जो स्टूडेंट्स जो वापस आए उनके बारे में मेंबर्स ने चिंता प्रकट की, ये स्वाभाविक है, हमें चिंता करनी चाहिए। अगर वो हमारे परिवार के और हैं हमारे परिवार के, तो हम लोग भी ऐसे ही चिंता करते जैसे उनके माता पिता आज कर रहे हैं। तो मैं हाउस को ये सूचना देना चाहता हूँ, एक कि जो यूक्रेन गवर्नमेंट ने निर्णय लिया है स्पीकर सर, कि उनके लिए देयर विल बी अ रिलैक्सेशन ऑन इन रेस्पेक्ट ऑफ कंप्लीशन ऑफ मेडिकल एजुकेशन फॉर थर्ड ईयर मेडिकल स्टूडेंट्स टू गो टू फोर्थ ईयर। देयर इज अ एग्जाम कॉल्ड CROC 1 एंड दैट हैज बीन पोस्टपोन्ड टू द नेक्स्ट एकेडमिक ईयर एंड स्टूडेंट्स विल बी अलाउड टू पास टू द नेक्स्ट एकेडमिक ईयर बेस्ड ऑन द कंप्लीशन ऑफ द स्टैंडर्ड रिक्वायरमेंट्स। फॉर सिक्स्थ ईयर स्टूडेंट्स देयर इज अ एग्जाम कॉल्ड CROC 2। So normally you have to pass CROC 2 to be awarded the degree. So what Ukraine government has decided, and we have pressed them in this matter, because the largest number of foreign medical students in Ukraine are Indian. There are of other countries also. So on the basis of the results of the academic assessments, they will be awarded degrees without taking CROC. Then the issue is where else there are many students who are in between. So where do they, what happens to them? What happens to them in India, Speaker Sir, is something which obviously the concerned ministries are also discussing. But from the foreign ministry side, I can say we are today in touch. Honorable member yesterday referred to Hungary. But apart from Hungary, with... What I declared, that I had a talk with Prime Minister for long, 20 minutes for the issue. It was on one issue. He said No, no, no,
So let me add, because I want to update that picture. Yes, we have been, there was an offer from Hungary. In addition to Hungary, we have been in touch with Poland, Romania, Czech Republic, Kazakhstan, because they all have similar models of education. There is also a question of education loan, because all these students have taken education loan. Our figures are that 1,319 students have outstanding loans, and the government finance minister informed this house a few days ago that government has asked Indian Banks Association to assess the impact of the conflict and to initiate consultations in regard to the repayment of loans. Now, this, sir, was my overall picture which I wanted to give to the House. But individual members also made some very specific points, and I think I would like to reply to some of them. I cannot reply to all of them because of time limit. I don't want honourable members who I have not replied to think I have not taken them seriously. I have taken everybody very seriously. But I think some points do deserve a very specific reply. I would like, sir, to begin with some observations made by Premachandranji. He contrasted our advisory with those of Western countries. Now, I would like the honourable member to appreciate, Western countries had a political approach and a political agenda. Their advisory did not have the same intent which was ours, the welfare of the community concerns. Theirs was also part of a larger political game which they were playing with Ukraine.